بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, this is chapter number 27 of Data Communication Networks or Network Strategies by Behrouz Efrosen. In previous chapter, we have talked about SMTP or Simple Mail Transfer Protocol. Beside SMTP, we have talked about email, electronic mail. We have studied the simple architecture of electronic mail. We have talked about SMTP. We have talked about user agents, message transfer agent, message access agent. All these things are covered in previous chapter. In this chapter, we will be talking about www or World Wide Web and HTTP. The main topic we are covering here is the HTTP, which is in our syllabus. Here in our syllabus, we have a topic, Hypertext Transfer Protocol. But as I told you earlier, it is my habit to have and it is necessary to study the relevant things as well. The topic is HTTP, which we will be covered in detail, but we will simply or briefly discuss www as well, which is relevant to HTTP. www is basically is a repository, or World Wide Web is a repository of information linked together. It is a repository. It has too many information or library of information, and these information are distributed all over the world and linked together. We can access one website or one web page from anywhere or in any website or search engine. WW has a unique combination of flexibility, portability, and user friendliness features that distinguish it from other services provided by the internet. This project was basically initiated by CERN, which is a European laboratory for particle physics. The project was initiated by the laboratory of particle physics to create a system to handle distributed resources necessary. After this brief introduction, we are going to discuss the architecture of www. Okay, we discussed this. www is distributed client server. Client server is clear to you people. In client server, we have a client and a server. The client requests for services and server provide the services. So www is implemented through client server. The web server, web services are hosted on a server, and clients all over the world access the services from the server. However, the service provided is distributed over many locations. These services are not fixed to a central location, but we can access the services of server anywhere in the world, or we can get services from all from the servers all over the world. Suppose, for example, I'm getting services from the server at University of Malakand, as well as I'm getting services from the server of Google, as well as I'm getting services from the server of Microsoft and Facebook. Okay, the topic discussed in this section are client, what is server, what is uniform resource locator, and what are cookies. Architecture of the web is, this is the simple architecture of the World Wide Web. We have a server at site A. This is a server, and website A is hosted here. This is a server, website B is hosted here. Now the user, let's suppose, request this server to view the services of view website A. Now when the server responds or sends the web page A to the client, this client's request this website. Now this server sends this website to the client. Now let's suppose this client viewed the website and got the information. Now the user can request this server, or the user can click on a link
which points to this website, which is situated on this server. Okay, suppose the user request, the client requested directly this server, or user can click on a link which is referred by the this website. ओके लेट्स सपोज इस वेबसाइट पे एक लिंक है, लेकिन जब यूजर यूजर को तो ये वेबसाइट इधर आए हुए है ना, वो यूजर इधर वो वेबसाइट को व्यू कर रहा है, उस वेबसाइट पे फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए एक लिंक भी दी गई है। जब यूजर उस लिंक पे क्लिक करता है तो रिक्वेस्ट जाता है इस सर्वर को, इस सर्वर पे जो वेबसाइट है वो यूजर को भेजी जाती है और वो यूजर इसको भी देख सकता है। ठीक है, तो ये इसका सिंपल आर्किटेक्चर है। इस आर्किटेक्चर का मतलब ये है कि जो वेब सर्विसेज है या www का वर्ल्ड वाइड वेब का जो आर्किटेक्चर है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब एक सर्वर इधर है, एक सर्वर इधर है, इधर पे एक वेबसाइट है और वो उस वेबसाइट में मुख्तलिफ पेजेस है, इधर एक और वेबसाइट है उस पे मुख्तलिफ पेजेस है, और इस वेबसाइट की मदद के मैं इस वेबसाइट में आप इस वेबसाइट के लिंक्स दे सकते हैं। ठीक है, अच्छा अब दूसरा जो चीज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है वेब ब्राउजर। ब्राउजर क्या है? बहुत बहुत सारे वेब ब्राउजर है, ये गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है, ये इंटरनेट एक्सप्लोरर एक ब्राउजर है, मोजिला फायरफॉक्स एक ब्राउजर है, ये जो है ये क्या है, ये भी इस तरह इंटरनेट एक्सप्लोरर की जगह अब विंडो 10 में ये ब्राउजर आता है, इसका नाम मैं भूल गया, इधर अब आएगा, इसका नाम भी ब्राउजर के कुछ है लेकिन ये विंडो में बाय डिफॉल्ट आता है, टार्च है या इस तरह का कुछ नाम है इसका। तो ये ब्राउजर है। अब ये इस ब्राउजर की तीन कंपोनेंट्स है, जो इसके मेन कंपोनेंट्स है वो एक कंट्रोलर है, एक इंटरप्रेटर है और एक ब्राउजर है। ठीक है, इज अ होल ब्राउजर जो है उसके दो मेन कंपोनेंट्स जो है वो एक इंटरप्रेटर है, एक कंट्रोलर है। कंट्रोलर का जो मेन काम है वो यूजर से इनपुट लेना, यूजर को आउटपुट डिस्प्ले करना। अच्छा, जो ब्राउजर का मेन काम है वो यूजर से इनपुट लेना, यूजर से यूजर को आउटपुट डिस्प्ले करना। जो कंट्रोलर है वो कंट्रोलर क्या करता है, इस इनपुट को लेके सर्वर को ट्रांसफर करता है और सर्वर से जो वेबसाइट आता है उसको दे देता है इंटरप्रेटर को। कंट्रोलर जो है वो मेन एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है। लेट सपोज मैं यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड की वेबसाइट पे अपना रिजल्ट देना देखना चाहता हूँ, तो ये ब्राउजर मुझसे क्या लेगा, ब्राउजर मुझसे लेगा मेरा मेरा रोल नंबर। अब मेरा रोल नंबर ब्राउजर लेके कंट्रोलर को दे देगा, कंट्रोलर उस रोल नंबर को दे देगा HTTP को, HTTP ले जाके उस रोल नंबर को यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड के सर्वर में ले जाएगा, यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड के सर्वर से मेरा रिजल्ट फिच करेगा और वापस ले आएगा कंट्रोलर को देगा, कंट्रोलर इस रिजल्ट को दे देगा इंटरप्रेटर को, इंटरप्रेटर इसको कन्वर्ट करेगा या HTML में या जावास्क्रिप्ट में या जावा में और मेरे ब्राउजर पे या मेरे स्क्रीन पे मुझे डिस्प्ले हो जाएगा। ठीक है, तो अब कंट्रोलर जो है वो सिर्फ HTTP को यूज नहीं करता, FTP को भी यूज, HTTP को भी यूज करता है, FTP को, टेलनेट को, SMTP को। अब ये क्या है, ये HTTP ये प्रोटोकॉल्स है, ये सर्विसेज है। लेट सपोज मैं वेबसाइट देखना चाहता हूँ तो मैं प्रोटोकॉल यूज करूंगा HTTP, अगर मैं कोई फाइल अपलोड या डाउनलोड कर रहा हूँ तो मैं यूज कर रहा हूँ FTP फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, अगर मैं रिमोटली लॉग इन हो रहा हूँ तो मैं उस वक्त यूज कर रहा हूँ टेलनेट, अगर मैं ईमेल भेज रहा हूं तो मैं यूज कर रहा हूं SMTP, और इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोटोकॉल्स हैं। ठीक है, अब ये इंटरप्रेटर क्या है, हमने पढ़ा था ना कि एक होता है कंपाइलर, एक होता है इंटरप्रेटर, एक होता है असेंबलर। तो इंटरप्रेटर जो है वो इस कोड को क्या करता है, मशीन रीडेबल बनाता है ताकि मशीन इसको अंडरस्टैंड कर सके और हमें ब्राउजर अपने हमारे स्क्रीन पर रिजल्ट दिखा सके। ठीक है, ये जो HTML पेज होंगे इसको इंटरप्रेट करेगा, HTML जावास्क्रिप्ट वगैरह को इंटरप्रेट करके हमें ब्राउजर के स्क्रीन पर दिखाएगा। अच्छा, URL क्या है, URL स्टैंड फॉर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अच्छा, इससे पहले एक और टॉपिक है बुक में, आप लोग देंगे देख लेंगे, तो एक होता है क्लाइंट, एक होता है सर्वर। जो हमारा ब्राउजर है ये होता है एक क्लाइंट, जो हमारा क्या होता है, जो हमारा ब्राउजर होता है ये एक क्लाइंट होता है, और जो हमारा सर्वर होता है मतलब जो हमें सर्विसेज प्रोवाइड करता है उसको सर्वर कहते हैं। तो हमारा क्लाइंट जो है ये क्या करता है, ये रिक्वेस्ट करता है ब्राउज करने के लिए, हम क्या करते हैं क्लाइंट
प्रोटोकॉल यूज करके रिक्वेस्ट करता है सर्वर को, और सर्वर उस प्रोटोकॉल के बेस पे, या सर्वर क्या करता है उस रिक्वेस्ट के बेस पे रिस्पॉन्स करता है, ठीक है। अच्छा, यूआरएल क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या करता है? अ क्लाइंट दैट वांट टू एक्सेस अ वेब पेज नीड द एड्रेस टू फैसिलिटेट द एक्सेस ऑफ डॉक्यूमेंट डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द वर्ल्ड। HTTP यूज लोकेटर, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इज अ स्टैंडर्ड फॉर स्पेसिफाइंग एनी काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन द इंटरनेट। इंटरनेट पे जो भी इंफॉर्मेशन होते हैं, हर इंफॉर्मेशन को एक एड्रेस से एक्सेस किया जाता है, उस एड्रेस को क्या कहते हैं? यूआरएल कहते हैं। सपोज हर वेबसाइट का अपना यूआरएल होता है, हर डेटाबेस का अपना यूआरएल होता है, ठीक है, इमेज वगैरह हर चीज का अपना यूआरएल होता है। यूआरएल में जो कंपोनेंट है, इधर प्रोटोकॉल होता है कि कौन से प्रोटोकॉल को यूज करना है। ज्यादातर हम यूज करते हैं HTTP, या आजकल HTTPS को यूज करते हैं। फिर उसके बाद फुल कोलन स्लैश स्लैश होस्ट होता है। होस्ट हमारा WWW होता है अक्सर, मतलब WWW का मतलब है कि वर्ल्ड वाइड वेब। ये जो मैं जिस चीज को एक्सेस कर रहा हूँ, ये वर्ल्ड वाइड वेब पे है। अगर मेरे अपने कंप्यूटर पे हो तो मैं इसको कहूंगा लोकल होस्ट। फिर पुल कोलोन के बाद हम पोर्ट नंबर देते हैं। पोर्ट नंबर हर हर एप्लीकेशन का अपना पोर्ट नंबर होता है। लेट्स सपोज HTTP का पोर्ट नंबर 80 है, इस तरह और भी 8080 है, टेलनेट का 8080 है। और फिर जो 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 फाइल हम एक्सेस करते हैं उसका फुल पाथ देते हैं। लेट्स सपोज एक होस्ट का सर्वर कंप्यूटर पे, लेट्स सपोज डी में एक फोल्डर है, लेट्स सपोज इमेजेस इमेजेस फोल्डर के अंदर लेट सपोज बैनर डॉट जेपीजी एक फाइल पड़ी है, तो हम क्या करेंगे? स्लैश डी फुल कोलोन स्लैश फोल्डर का नाम स्लैश उस फाइल का नाम देंगे, ठीक है। तो इसको फुल पाथ कहते हैं। अच्छा, लेट सपोज ये मैं लिखता हूं, इधर मैंने बताया था आप लोगों को उसके लिए क्या कहते हैं उसको, इसको जब मैं एक्सेस करता हूँ, या मैं लेट सपोज इंटरनेट ऑन कर देता हूँ, व्हाई आई हैव टर्न्ड ऑफ इंटरनेट। अच्छा, तो मैं ये दिखाना चाह रहा था कि इधर पे देखिए, ये क्या है? ये प्रोटोकॉल है HTTPS। फिर डोमेन नेम है UOM.edu.pk। फिर उसके बाद ये जो पोर्ट नंबर है वो ऑप्शनल है, आप देंगे तो भी ठीक है, नहीं देंगे तो भी काम चलेगा। और ये उसका फुल पाथ है, जो डॉक्यूमेंट्स मैं ओपन करना चाहता हूँ ये स्लैश के बाद फुल फॉर्म है। अगर इसके अंदर में कोई और डॉक्यूमेंट ओपन करो तो फिर वो भी क्या होगा? स्लैश के बाद लेट सपोज मैं लिखता हूँ BScS सिलेबस, ठीक है। तो मतलब ये पूरा एक यूआरएल है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये प्रोटोकॉल है HTTP, और HTTPS में ये फर्क है कि HTTP जो है ये पुराना प्रोटोकॉल है, HTTPS जो है ये न्यू प्रोटोकॉल है। इसका मतलब है सिक्योर्ड, इसमें सिक्योरिटी की फीचर्स को इंक्लूड किया गया है, ठीक है। अच्छा, उसके आगे फिर हम डिस्कस करते हैं वेब डॉक्यूमेंट। वेब डॉक्यूमेंट क्या है? ये एक डॉक्यूमेंट होता है, वेब पेज होता है, या नंबर ऑफ वेब पेज होता है, उसको वेबसाइट्स भी कहते हैं। ये डॉक्यूमेंट बनाते कैसे हैं? इसको मुख्तलिफ तरीक़ों से बनाए जाते हैं, मुख्तलिफ लैंग्वेजेस को यूज़ करके, लेकिन ज़्यादातर हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज यूज़ किया जाता है उसके डिज़ाइन के लिए, ठीक है। इसको बेसिकली वेब डॉक्यूमेंट को तीन तीन किस्म में तकसीम किया गया है। एक को कहते हैं, अच्छा इधर जो इससे पहले कुकीज वाला टॉपिक था उसका स्लाइड इधर नहीं दिया गया, लेकिन कुकीज का मैं जनरली आपको बता दूं कि कुकीज है क्या। कुकीज बेसिकली मेरे ब्राउजर में कुछ इंफॉर्मेशन सेव होती है, जो कि मैं जब किसी वेबसाइट को सर्च करता हूँ, लेट सपोज मैं amazon.com को एक्सेस करता हूँ, amazon.com, तो मैं जब पहली बार amazon.com को एक्सेस करता हूं तो मेरी रिक्वेस्ट जाती है amazon.com को। amazon आप लोगों को पता है कि वर्ल्ड वाइड वेब, मतलब वर्ल्ड वाइड क्या करते हैं,
चीजें बेचती है, मतलब आपको जो भी चीज चाहिए आप amazon.com से खरीद सकते हैं। अब जब मैं amazon.com को रिक्वेस्ट करता हूं तो amazon मेरे कुछ मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, जैसे कि मेरा मेरा नाम, होस्ट नेम, मेरा मेक एड्रेस, मेरा फिजिकल एड्रेस वगैरह वगैरह, वो चीजें, और वो चीजें कलेक्ट क्रिएट करता है अमेजोन का वेबसाइट, लेकिन बेच देता है मुझे मेरे इस गूगल क्रोम को, मेरे इस गूगल क्रोम में सेव हो जाते हैं कहीं, ठीक है। अब उनको कि इसमें पासवर्ड वगैरह बहुत सारी चीजें स्टोर हो जाती है। अब इसका मकसद क्या है कि लेट सपोज नेक्स्ट टाइम अगर मैं क्या करता हूँ, अमेजोन को रिक्वेस्ट करता हूँ, अमेजोन वेबसाइट ओपन करता हूँ, लेट सपोज आज मैंने कुछ खरीदारी की, और नेक्स्ट टाइम मैं क्या करता हूँ, अमेजोन वेबसाइट को दोबारा ओपन करता हूँ, तो अमेजोन में अमेजोन क्या करता है, अच्छा अमेजोन वेबसाइट ओपन होने से पहले मेरा मेरा ब्राउजर क्या करता है, देख लेता है कि कहीं अमेजोन के लिए कोई कुकीज स्टोर तो नहीं है। अगर कोई कुछ कुकीज स्टोर ना हो तो फिर तो सिंपल रिक्वेस्ट भेज दिया जाता है, लेकिन अगर कोई कुकीज मेरे ब्राउजर में स्टोर हो amazon.com के लिए, तो मेरा ब्राउजर रिक्वेस्ट के साथ क्या करता है, उन कुकीज को भी भेज देता है। तो amazon वेबसाइट भी फिर क्या करता है, उन कुकीज की बेस पे मुझे रिकॉग्नाइज करता है कि अच्छा ये बंदा तो पहले भी आया था, इसने ये चीज खरीदी थी। लेट सपोज अगर वेबसाइट पे क्या है कि अगर आप दो तीन चीजें खरीदेंगे तो वो आपके साथ डिस्काउंट ज्यादा करेगा, जैसा कि अगर कोई बंदा कोई दुकानदार हो वो मुझे जानता हो तो मेरे साथ डिस्काउंट ज्यादा करेगा, ठीक है। तो वो सारी सारी चीजें, ये सिर्फ अमेजोन के साथ नहीं होता, ये मुख्तलिफ वेबसाइट्स में होता है, लेकिन वो क्या करता है, वो मेरी इंफॉर्मेशन मेरे ब्राउजर में सेव कर देते हैं, ठीक है। लेकिन फिर नेक्स्ट टाइम जब मैं ब्राउजर को ओपन करता हूँ तो वो मेरी इंफॉर्मेशन कुकी से रिक्वेस्ट के साथ चली जाती है उस ब्राउजर को, ठीक है। तो वो बुक में फिर डिटेल से आप लोग उसको देखें, कुकीज से आप लोग हर जगह, मतलब वो कुकीज कभी कभार आपसे पूछ भी लेते हैं कि मतलब ये चीजें मैं स्टोर करूं कि ना करूं, तो अगर आप किसी और के कंप्यूटर पे बैठे हो तो फिर कुकीज स्टोर ना करें, क्योंकि कभी कभार कुकीज से पासवर्ड वगैरह भी रिकवर किए जा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो डॉक्यूमेंट की किस्में हैं। मैं आपको बता रहा था कि वेब डॉक्यूमेंट जो है, वेबसाइट्स वेबसाइट है या वेब पेजेस है, उसको कैसे बनाए जाते हैं। ज्यादातर एचटीएमएल में आप लोग इस सेमेस्टर में वो पढ़ रहे हैं, रिसेंट ट्रेंड एप्लीकेशन, तो आप लोगों को पता होगा कि वेब डॉक्यूमेंट्स हम कैसे बनाते हैं। वेब डॉक्यूमेंट की तीन किस्में हैं, एक को कहते हैं स्टैटिक डॉक्यूमेंट, एक को कहते हैं डायनामिक, और एक को कहते हैं एक्टिव डॉक्यूमेंट। ये कैटेगरीज कैसे बनाई गई है, ये इसलिए बनाई गई है कि आपको पता चले कि मतलब आपको आपका वेबसाइट कैसे रिएक्ट करेगा, या कैसे कंटेंट ऑफ द डॉक्यूमेंट आर डिटरमाइंड, कैसे बनाए गए हैं, कैसे रिएक्ट करते हैं, कैसे अपियर होते हैं। जो तीन किस्म के डॉक्यूमेंट है, इसमें सबसे सिंपल जो है वो स्टैटिक डॉक्यूमेंट है। स्टैटिक डॉक्यूमेंट मतलब ये कुछ भी नहीं करता, सिर्फ आपको एक नोटिस बोर्ड की तरह है, मतलब आपको इन्फॉर्मेशन शो हो रही है, आप उसके साथ कोई इंटरेक्शन नहीं कर सकते, कुछ चेंजेस उसमें नहीं कर सकते। स्टैटिक डॉक्यूमेंट जो है ये भी एक वेबसाइट है, मतलब ये सर्वर पे पड़ा होता है, इसको हम सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकते हैं। जब हम रिक्वेस्ट करते हैं तो वेबसाइट की वेब पेजेस हमें भेज दिए जाते हैं और हमारे ब्राउजर पे हमें शो किया जाता है, लेकिन ये इतनी इंटरेक्टिव नहीं होती, हमें इसमें मतलब कुछ ज्यादा इंटरेक्शन इसके साथ नहीं कर सकते। ये सिंपल वेब पेजेस होते हैं और सिंपल एचटीएमएल और सीएसएस में बनाए जाते हैं, इसमें ज्यादातर डेटाबेस भी नहीं होते, और ये ज्यादातर यूज होते हैं एडवर्टाइजमेंट वगैरह के लिए, ठीक है। इसको बनाने के लिए एचटीएमएल को यूज किया जाता है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज आप लोग इस सेमेस्टर में सीख रहे हैं, तो इसको हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसलिए कहा जाता है। ये मार्कअप लैंग्वेज का मतलब ये है कि लेट सपोज मैं लेट सपोज एक बंदे को बुक दे रहा हूँ प्रिंट करने के लिए, तो मैं क्या करूंगा, मैं सिंपल कागज पे वो चीज लिखूंगा, लेकिन जिस चीज को बोल्ड करना हो तो मैं उसको अंडरलाइन करूंगा कि इसको बोल्ड करना है, इसको इटैलिक करना है, मैं कुछ मार्क्स लगाऊंगा। इसी तरह हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में क्या क्या किया जाता है कि जो टेक्स्ट होता है उसके साथ टैग्स लगाए जाते हैं, वो टैग्स का मतलब होता है क्लाइंट्स को कि इस चीज को आपने बोल्ड दिखाना है, इस चीज को आपने इटैलिक दिखाना है, वगैरह वगैरह एनिमेशन दिखानी है, तो इसलिए हम टैग्स लगाते हैं हाइपर टेक्स्ट में।
और हाइपर टेक्स्ट उसको क्या कहते हैं, एक सिंपल टेक्स्ट होता है उसको प्लेन टेक्स्ट कहा जाता है, और जिस टेक्स्ट में एनिमेशन हो, उसमें फ्लो वगैरह हो, मोशंस हो, तो उसको हाइपर टेक्स्ट कहते हैं। तो एचटीएमएल जो है ये एक हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है, इसमें वेबसाइट्स बनाए जाते हैं। ठीक है, अब मैंने टैग्स की बात की, तो टैग्स लेट सपोज टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए ये टैग है बी और स्लैश बी से बंद होता है, इसको ओपनिंग टैग कहते हैं, इसको बंद क्लोजिंग टैग कहते हैं। एंड मतलब यहां से लेके यहां तक आपने टेक्स्ट को क्या करना है, बोल्ड करना है। लेट सपोज ये मेरा सर्वर पे क्या पड़ा है, सर्वर पे ये वेबसाइट वेब पेज है। अब ये वेब पेज मेरे ब्राउजर को भेज दिया गया, अब मेरे ब्राउजर क्या करेगा, इस टेक्स्ट को बोल्ड दिखाएगा। ठीक है, अच्छा, जो टैग्स है इसमें बिगिनिंग और एंडिंग टैग्स होते हैं। लेट सपोज ये एक बिगिनिंग टैग है, ये एक एंडिंग टैग है। बिगिनिंग टैग में एट्रीब्यूट्स भी हो सकते हैं, ये इसके एट्रीब्यूट्स हैं। कुछ टैग्स में एट्रीब्यूट्स होते हैं, कुछ में नहीं होते। लेट सपोज अब लेट सपोज बोल्ड टैग है, तो बोल्ड टैग में हम साइज वगैरह एट्रीब्यूट में बताते हैं। ठीक है, ये चीजें तो आप लोग उसमें पढ़ रहे हैं ना, इंटरेक्शन ट्रेड एप्लीकेशंस में। अच्छा, फिर दूसरा जो डॉक्यूमेंट है इसको कहते हैं डायनामिक डॉक्यूमेंट। डायनामिक डॉक्यूमेंट जो है ये स्टैटिक डॉक्यूमेंट नहीं होता। स्टैटिक डॉक्यूमेंट में मतलब हम चेंजेस नहीं कर सकते, हम इंटरेक्शन नहीं कर सकते, लेकिन जो डायनामिक डॉक्यूमेंट होता है इसको हम इसमें चेंजेस कर सकते हैं। मतलब हम चेंजेस इन द सेंस कि मतलब हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि इसको इस तरह करो, इसको लेट सपोज मैं यूनिवर्सिटी ऑफ बनाकरम से देख रहा हूँ हमारे कॉलेज के स्टूडेंट्स का रिजल्ट, तो लेट सपोज मैं पहले बिलाल का नंबर रोल नंबर भेजता हूँ, तो वो मुझे बिलाल का रिजल्ट बता दे। फिर मैं दूसरी बार क्या करता हूँ कि मतलब मैं भेज देता हूँ कि वसीम का रोल नंबर, तो वो मुझे फिर क्या करता है, वो पेज को चेंज करके लेट सपोज वसीम की डीएमसी मुझे भेज देते हैं। तो इस तरह इन द सेंस के मतलब इस तरह वो वेबसाइट को चेंज करता है, तो वो डायनामिक डॉक्यूमेंट। अब डायनामिक डॉक्यूमेंट और एक्टिव डॉक्यूमेंट फर्क यह है कि मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, तो स्टैटिक डॉक्यूमेंट स्टैटिक वेबसाइट पे ये होता है कि वो स्टैटिक एक वेबसाइट है और बार बार मुझे वही वेबसाइट भेज दिया जाता है। डायनामिक वेबसाइट में ये है कि मैं लेट सपोज रोल नंबर भेजता हूँ, तो सर्वर पे अब मुझे रिस्पांस से पहले क्या किया जाता है, वेब पेज बनाया जाता है, वेब पेज को क्रिएट किया जाता है, वेब पेज में चेंजेस की जाती है मेरे रिक्वेस्ट के मुताबिक, और फिर वो चेंजेस सर्वर वो चेंजेस करता है, और फिर उस चेंजेस उस चेंज्ड पेज को मुझे भेज दिया जाता है, और मेरा क्लाइंट मुझे क्या करता है, उस वेबसाइट को शो करता है या वेब पेज को शो करता है। जो डायनामिक डॉक्यूमेंट है इसको पहले किया जाता था सीजीआई के थ्रू। सीजीआई जो है ये है CGI stands for एक मिनट कॉमन गेटवे इंटरफेस। कॉमन गेटवे इंटरफेस क्या है कि मतलब इससे ये एक गेटवे है, इस गेटवे के थ्रू मतलब मैं क्या करता हूँ, मुख्तलिफ किस्म की लैंग्वेजेस को एक्सेस करता हूँ। मैं C++ जावा वगैरह मुख्तलिफ किस्म के लैंग्वेजेस एक्सेस कर सकता हूँ, और कॉमन का मतलब एक फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट करता है। CGI जो है ये पुरानी टेक्नोलॉजी है। इसमें मसला ये था कि ये पूरी की पूरी पेज को क्या करता था, चेंज करता था। लेट सपोज अब डीएमसी है, तो डीएमसी में जो बैनर होता है या जो यूनिवर्सिटी आप बनाकर लिखी हुई होती है, जो चीज जो टेबल फॉर्मेट है वो तो वही होती है, सिर्फ उसमें नेम और मार्क्स वगैरह चेंज होते हैं। तो सीजीआई क्या करता था कि पूरी की पूरी डॉक्यूमेंट्स को स्क्रेच से बनाता था। सीजीआई में मतलब दो कंपोनेंट्स है, एक है इनपुट और एक है आउटपुट। वो यूजर से इनपुट लेता था और उसको फिर उस इनपुट के बेस पे वो पेज बनाता था, और उस पेज को फिर हमें स्क्रीन पे डिस्प्ले करता था। लेकिन ये बहुत स्लो था, ये सीजीआई जो है ये बहुत स्लो था। तो इसको ओवरकम करने के लिए फिर हमारे पास आ गया सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज जैसे सपोज पीएचपी जेएसपी जावास्क्रिप्ट। ठीक है, ये लैंग्वेजेस आ गए पर्ल और जेएसपी कोड फ्यूजन। ये लैंग्वेज आ गई, ये लैंग्वेज क्या करते हैं कि ये भी सीजीआई की तरह काम करते हैं, लेकिन ये जिस पोर्शन को चेंज करना होता है सिर्फ उस पोर्शन को चेंज करते हैं, बाकी सारा पेज जो होता है वो एज इट इज एक बार क्रिएट किया जाता है, और फिर हमें मतलब जो चीजें लेट सपोज रिजल्ट है,
तो रिजल्ट के पेज पे सिर्फ मेरे मार्क्स चेंज होंगे, बाकी तो सारा पेज वही का वही होगा। तो मतलब स्क्रिप्टिंग स्क्रिप्टिंग सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज में क्या होता है कि वो सिर्फ उस टेबल में डेटा को चेंज करता है, बाकी सारा पेज वही का वही होता है। तो इससे इससे क्या होता है कि स्पीड इन्हांस होती है, ठीक है। तो जो सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज में PHP मोस्टली ज्यादा से ज्यादा यूज होता है। फिर दूसरे नंबर पे ASP है। ASP जो है ये यूज करता है C# को, जो PHP है ये पर्ल लैंग्वेज को यूज करता है। उसके बाद JSP और JavaScript वगैरह भी है, ठीक है, वो भी हम यूज कर सकते हैं। डायनामिक डॉक्यूमेंट आर सम टाइम रिफर टू एज सर्वर साइड डॉक्यूमेंट। इसको सर्वर साइड डॉक्यूमेंट इसलिए कहते हैं कि ये सर्वर पे क्या होते हैं, क्रिएट होते हैं, सर्वर इसमें चेंजेस करते हैं। हमारा क्लाउड सिर्फ इसको शो करता है, हमारा ब्राउजर जो है वो सिर्फ इसको शो करता है, हमारा ब्राउजर इसमें इसमें कोई चेंजेस वगैरह या इसमें कोई प्रोसेसिंग नहीं करता। सर्वर इसको प्रोसेस करके हमें भेजता है, हमारा ब्राउजर सिर्फ उसे शो करता है। फिर एक्टिव डॉक्यूमेंट है। एक्टिव डॉक्यूमेंट क्या होता है कि उसमें सर्वर चेंजेस नहीं करता, सर्वर हमें क्या करता है, लेट्स यूजर रिक्वेस्ट करता है कि मुझे ये वेबसाइट भेज दो, सर्वर उस वेबसाइट का कोड भेजते हैं, हमारा ब्राउजर क्या करता है उस कोड को इंटरप्रेट करता है, उस कोड को रन करता है और हमें स्क्रीन पे दिखाता है, ठीक है। लेट सपोज एक वेबसाइट है, एक वेबसाइट में एनिमेशंस है, उस वेबसाइट के बैनर पे कुछ एनिमेशंस है, कुछ मूवमेंट्स है, तो वो लेट सपोज एप्लेट में वो बैनर बना है, तो मेरा ब्राउजर सर्वर क्या करेगा, सर्वर मुझे एज इट इज उस पेज को भेज देगा, उस वो पेज आएगा मेरे ब्राउजर में, मेरे ब्राउजर में एप्लेट रनेबल फैसिलिटी होगी, एप्लेट उसको मतलब मेरा ब्राउजर एप्लेट को रन कर सकता हो, तो वो इस कोड को इंटरप्रेट करेगा और उस कोड को रन करके मेरे स्क्रीन पे डिस्प्ले करेगा। तो एक्टिव डॉक्यूमेंट में ये है कि मतलब जो वेबसाइट है उसमें चेंजेस सर्वर नहीं करता, मेरा ब्राउजर क्या करता है उसको प्रोसेस करता है और उसको रन करता है, ठीक है। तो इसको एक्टिव डॉक्यूमेंट कहते हैं। जो एप्लेट है, जावा एप्लेट, जावा आप लोगों ने पढ़ी है, तो जावा में एप्लेट्स भी आप लोगों ने पढ़े होंगे। तो एप्लेट्स क्या है, वो मेरे ब्राउजर पे रन होते हैं। जो डायनामिक डॉक्यूमेंट है इसमें जो प्रोग्राम होता है वो सर्वर पे रन होता है, हमें सिर्फ कॉपी भेजी जाती है। लेकिन जो एक्टिव डॉक्यूमेंट है, एक्टिव डॉक्यूमेंट में वो प्रोग्राम जो है वो सर्वर पे रन नहीं होता, वो क्लाइंट पे रन होता है और हमारे स्क्रीन पे हमें शो किया जाता है। तो जावास्क्रिप्ट और जावा एप्लेट्स जो है वो एक्टिव डॉक्यूमेंट के एग्जांपल है। और इसको क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग कहते हैं। क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग इसलिए कहते हैं कि ये क्लाइंट साइड पे रन होते हैं, ये जो कोड है ये क्लाइंट साइड पे जाके रन होता है, यूज सर्वर साइड पे रन नहीं होता, ठीक है। तो ये जो चीजें हैं ये आजकल सारी यूज होते हैं, सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग भी यूज होती है और क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग भी यूज होती है, लेकिन सिंपली ज्यादातर हम सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग यूज करते हैं। एक्टिव डॉक्यूमेंट क्लाइंट साइड डॉक्यूमेंट डायनामिक डॉक्यूमेंट, क्योंकि ये क्लाइंट साइड पे रन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक तो हम वर्ल्ड वाइड वेब या WWW के बारे में पढ़ रहे थे। इसके बाद जो हम टॉपिक डिस्कस करें, ये हमारा मेन टॉपिक है सिलेबस का, ये है HTTP हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो है ये एक प्रोटोकॉल है, ये क्या करता है कि वर्ल्ड वाइड वेब से डॉक्यूमेंट एक्सेस करता है या वर्ल्ड वाइड वेब पे जो वेबसाइट पड़े हो उस वेबसाइट को क्लाइंट के कंप्यूटर पे लाता है और क्लाइंट के कंप्यूटर पे इसको डिस्प्ले करता है। जो HTTP है ये FTP और SMTP का कॉम्बिनेशन है। FTP और SMTP का कॉम्बिनेशन किस तरह है, FTP में क्या होता है कि फाइल ट्रांसफर करता है और HTTP क्या करता है, वेबसाइट पे मुख्तलिफ किस्म की फाइल्स होते हैं, पिक्चर्स होते हैं। लेट सपोज यूनिवर्सिटी अमेरिकन से आप सिलेबस डाउनलोड करते हैं तो सिलेबस भी एक फाइल है। तो वेबसाइट पे मुख्तलिफ किस्म के फाइल्स होते हैं, उसको क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं। तो ये FTP का भी कम्बिनेशन है। और SMTP में क्या होता है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल में क्या होता है कि क्लाइंट और सर्वर एक दूसरे के साथ एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन करते हैं। तो HTTP में भी क्लाइंट और सर्वर का कम्युनिकेशन है, इसलिए ये FTP और SMTP दोनों का कम्बिनेशन है। तो सबसे पहले हम HTTP ट्रांजेक्शन पढ़ेंगे, उसके बाद परसिस्टेंट और नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन देखेंगे। HTTP ट्रांजेक्शन क्या है कि मतलब HTTP सर्वर को कैसे रिक्वेस्ट करता है और सर्वर उस रिक्वेस्ट के बिना पे कैसे रिस्पॉन्ड करता है या रिस्पॉन्स देता है। HTTP यूज द सर्विस ऑफ TCP ऑन वेल नोन पोर्ट 80।
HTTP जो है वो पोर्ट नंबर 80 यूज करता है। आप लोगों को चाहिए कि आप लोगों को पता हो कि FTP का पोर्ट नंबर क्या है, HTTP क्या क्या है, SMTP क्या क्या है, क्योंकि कंप्यूटर जो है वो इस पोर्ट नंबर को जानता है। ठीक है। अच्छा, अब इधर बात हुई है कि HTTP यूज द सर्विसेज ऑफ TCP। TCP क्या है? TCP के बारे में अगर आप लोगों ने पहले नहीं पढ़ा तो TCP है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल करता क्या है, मैं आप लोगों को एक डायग्राम की मदद से समझाना चाहता हूँ। लेट सपोज ये एक क्लाइंट है, ये एक क्लाइंट कंप्यूटर है, ये एक सर्वर कंप्यूटर है। तो TCP क्या करता है? TCP में सबसे पहले क्या होता है? TCP ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो है ये एक कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है। कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल का मतलब क्या है कि सेंडर और रिसीवर के दरमियान सबसे पहले कनेक्शन बनता है। ठीक है। लेट सपोज ये एक क्लाइंट है, ये एक सर्वर है। अब इस क्लाइंट को इस सर्वर से कुछ डेटा चाहिए तो ये पहले क्या करता है कि रिक्वेस्ट करता है कि मैं आपके साथ कनेक्शन बनाना चाहता हूँ। अब सर्वर अगर फारिग हो तो वो इसको जवाब देगा कि ठीक है, आप मेरे मेरे साथ कनेक्शन बनाए, तो आप क्या करना चाहते हैं। तो अब कनेक्शन बन गया तो अब ये क्लाइंट क्या करेगा, ये रिक्वेस्ट करेगा कुछ डेटा के लिए। सर्वर उस डेटा को भेज देगा, ये किसी और डेटा के लिए रिक्वेस्ट करेगा, ये वो डेटा भी भेजेगा, और एंड में क्या होगा, क्लाइंट इस कनेक्शन को क्या करेगा, टर्मिनेट करेगा। तो इसको कहते हैं TCP। अब ये सर्विसेज HTTP में अवेलेबल नहीं है। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल में ये कनेक्शन बनाना और उस कनेक्शन के थ्रू फिर डेटा को एक्सचेंज करना HTTP में अवेलेबल नहीं है। तो HTTP इसके लिए क्या करता है, TCP से हेल्प लेती है। ठीक है। HTTP ट्रांजेक्शन में सबसे पहले क्या होता है कि क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है सर्वर से कि मुझे, लेट सपोज मैं यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड की वेबसाइट को ओपन करना चाहता हूँ, तो मैं इधर क्या लिखता हूँ, uom.edu.pk। मैं uom.edu.pk लिखता हूँ, इसको एंटर करता हूँ, तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड की वेबसाइट सर्वर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मुझे अपना वेबसाइट भेज दें। तो अब जब मुझे वेबसाइट आना शुरू हो गया तो अब मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड के सर्वर ने क्या किया, वेबसाइट भेज दिया, मुझे रिस्पॉन्ड किया। ठीक है। तो रिस्पांस फिर क्या करता है सर, क्लाइंट जो है वो रिक्वेस्ट करता है और सर्वर उस क्लाइंट उस रिक्वेस्ट के बेस पे रिस्पांस करता है, रिस्पॉन्ड करता है। अब जब क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है तो मतलब रिक्वेस्ट में एक मैसेज जाता है क्लाइंट से सर्वर की तरफ। ठीक है। एक मैसेज जाता है क्लाइंट से सर्वर की तरफ और सर्वर रिस्पांस करता है, तो रिस्पांस में एक मैसेज आता है। लेट सपोज अब ये क्लाइंट रिक्वेस्ट कर रहा है तो बेसिकली क्लाइंट से एक मैसेज जाता है सर्वर को। ठीक है। अब सर्वर जब रिस्पांस करता है तो रिस्पांस में एक और मैसेज जो है वो सर्वर से क्लाइंट को आता है। ठीक है। तो इस सर्वर में जो जो रिक्वेस्ट होता है, रिक्वेस्ट में एक रिक्वेस्ट लाइन होता है, एक हेडर होता है, एक ब्लैंक लाइन होता है, एक बॉडी होता है। जो बॉडी है ये ऑप्शनल है, मतलब लाजमी नहीं है कि हर मैसेज में बॉडी हो, लेकिन ये जो दो है ये लाजमी है। अब रिस्पांस में क्या होता है, रिस्पांस में भी एक स्टेटस लाइन है, रिक्वेस्ट में रिक्वेस्ट लाइन है, रिस्पांस में स्टेटस लाइन है, एक हेडर होता है, एक ब्लैंक लाइन होता है, और फिर बॉडी होती है। बॉडी जो है ये ऑप्शनल है। अब जो रिक्वेस्ट लाइन है, जो जो रिक्वेस्ट होता है उसमें रिक्वेस्ट टाइप है। ठीक है। जो रिक्वेस्ट हम करते हैं उसमें रिक्वेस्ट टाइप की किस किस्म की रिक्वेस्ट है, फिर स्पेस होता है, फिर यूआरएल होता है। ये हेडर की बात, रिक्वेस्ट लाइन की बात होती है, रिक्वेस्ट लाइन और स्टेटस लाइन की। जो ये है इसमें क्या होता है, इसके तीन हिस्से हैं। एक को कहते हैं रिक्वेस्ट टाइप, यूआरएल जिस चीज को आप एक्सेस करना चाहते हैं उसकी उसका एड्रेस, और HTTP वर्जन के मतलब क्लाइंट पे कौन सा वर्जन आप HTTP यूज हो रहा है। ठीक है। और जो हमारा रिस्पांस है, रिस्पांस में एक स्टेटस लाइन होता है, स्टेटस लाइन में वर्जन ऑफ वो होता है, वर्जन ऑफ HTTP स्टेटस कोड होता है कि मतलब इस आपके आपका जो रिक्वेस्ट आया है, इस रिक्वेस्ट के जवाब में मैं क्या कोड भेज रहा हूँ। कोड की मुख्तलिफ कैटेगरीज है, वो मैं आगे जाके बताता हूँ। या वो कोड होगा पॉजिटिव या निगेटिव। पॉजिटिव का मतलब ये है कि मतलब आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो गया, और निगेटिव का मतलब ये है कि कुछ एरर आ रहा है, और उस एरर को या उस कोड को फिर फ्रेज में भी बताया जाता है, मतलब उसको डिफाइन भी किया जाता है कि इस कोड का मतलब क्या है। ठीक है। अच्छा,
जब हम रिक्वेस्ट करते हैं तो रिक्वेस्ट के मुख्तलिफ टाइप्स हैं। ये रिक्वेस्ट के टाइप है, ये रिक्वेस्ट के, ये जो मैंने कह दिया कि मतलब रिक्वेस्ट में रिक्वेस्ट टाइप होता है, तो ये हमारे पास रिक्वेस्ट टाइप है। एक है गेट, गेट का मतलब है कि मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सर्वर से कुछ चीजें। हेड, हेड का मतलब रिक्वेस्ट इन्फॉर्मेशन अबाउट डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट के बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए लेकिन वो डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए। पोस्ट, पोस्ट का मतलब है कि मैं सर्वर को कुछ भेज रहा हूँ। सेंड सम इन्फॉर्मेशन फ्रॉम क्लाइंट टू द सर्वर। पुट, मैं क्या कर रहा हूँ, क्लाइंट से फाइल भेज रहा हूँ सर्वर को। ट्रेस, ट्रेस का मतलब है कि मुझे इनकमिंग रिक्वेस्ट का बताया जाए। और कनेक्ट जो है वो रिजर्व के लिए है, और ऑप्शन इंक्वायर अबाउट अवेलेबल ऑप्शंस। ठीक है, अब दूसरा जो हमारे पास स्टेटस कोड है, ये हमारे हमें क्या बताता है, स्टेटस कोड होता है। स्टेटस कोड में मुख्तलिफ कैटेगरीज है, ये पांच कैटेगरीज है। जो पहला कैटेगरी है वो 100 और ये 100 में है, 100 और 101। 100 का मतलब है कि कंटिन्यू, आपका मैसेज मुझे रिसीव हो गया, आप अपना रिक्वेस्ट का कंटिन्यू करें, आप और रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। स्विचिंग का मतलब है द सर्वर इज कंप्लाइंग विद द क्लाइंट्स रिक्वेस्ट टू स्विच प्रोटोकॉल डिफाइंड इन द अपग्रेड हेडर। ये आपको बताया कि आप अपना प्रोटोकॉल क्या करें, स्विच करें, चेंज करें। आपको ये जो है ये इंफॉर्मेशनल मैसेजेस आपको आते हैं कि मतलब सर्वर को इजाफी इंफॉर्मेशन चाहिए। दूसरा जो आपको मैसेजेस आते हैं वो सक्सेस है कि मतलब जब आपका वो कंप्लीट हो जाए रिक्वेस्ट, तो ओके का मतलब द रिक्वेस्ट इज सक्सेसफुल। क्रिएटेड का मतलब है कि न्यू यूआरएल इज क्रिएटेड। एक्सेप्टेड का मतलब है कि द रिक्वेस्ट इज एक्सेप्टेड बट इज नॉट इमीडिएटली एक्टेड अपॉन। आपका जो रिक्वेस्ट है उसको एक्सेप्ट किया गया है लेकिन उस पर काम हो रहा है, अभी तक हुआ नहीं है। और नो कॉन्टेंट का मतलब है देयर इज नो कॉन्टेंट इन द बॉडी। ठीक है, ये मैसेज अक्सर हमें क्या होता है, हम किसी वेबसाइट को एक्सेस करते हैं तो हमें क्या आता है, लेट सपोज मैं ये इंटरनेट बंद कर देता हूँ और मैं देखता हूँ, एक उसको एक्सेस करता हूँ। अच्छा, मैं इधर amazon.com को एक्सेस करना चाहता हूँ, तो आप लोग देखेंगे कि मुझे क्या मैसेज आता है। ये तो सिंपली टेक्स्ट में बताता है, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि हम किसी चीज़ को रिक्वेस्ट करते हैं और इधर हमें शो हो जाता है एरर 401, और फिर नीचे उस एरर को डिफाइन भी किया जाता है इसका मतलब क्या है। तो एरर 401 वगैरह ये आगे हम डिस्कस करते हैं कि उसका क्या मतलब होता है। अच्छा, आगे जो है रीडायरेक्शन। रीडायरेक्शन का मतलब कि आपको किसी और वेबसाइट की तरफ डायरेक्ट किया जाता है। मूव परमानेंटली द यूआरएल यू रिक्वेस्ट इज नो लॉन्गर यूज बाय द सर्वर। ये यूआरएल जो है ये मौजूद नहीं है सर्वर पे। मूव टेम्परेरली द रिक्वेस्टेड यूआरएल हैज बीन मूव टेम्परेरली, के मतलब ये यूआरएल जो है अब किसी और मतलब चेंज हुई है आरजी तौर पर। नॉट मोडिफाइड द डॉक्यूमेंट हैज नॉट बीन मोडिफाइड, डॉक्यूमेंट में कोई चेंजेस नहीं हुई। अब क्लाइंट एरर भी आ सकते हैं कि मतलब अगर आपको ये एरर हो तो मतलब देयर इज अ साइंटिक्स एरर इन द रिक्वेस्ट, कि मतलब कोई साइंटिक्स एरर है रिक्वेस्ट में। या 401 मैंने कहा कि द रिक्वेस्ट लैक प्रॉपर ऑथराइजेशन, आप जिस वेबसाइट को एक्सेस करना चाहते हैं वो वेबसाइट आपको अवेलेबल नहीं है, आप उसको एक्सेस नहीं कर सके। फॉरबिडन द सर्विसेज डिनाइड, आपको वो देना नहीं चाहते। नॉट फाउंड, जो डॉक्यूमेंट आप सर्च करना चाहते हैं वो मौजूद ही नहीं है। मेथड नॉट अलाउड, ये मेथड आप यूज कर रहे हैं ये मेथड अलाउड नहीं है। नॉट एक्सेप्टेबल वगैरह वगैरह। अच्छा, इंटरनल एरर भी हो सकते हैं, वो उसका कोड जो है 500.1 और 503 में होगा। इंटरनल सर्वर सर्वर में एरर है या सर्वर क्रैश हुआ है। नॉट इंप्लीमेंटेड, ये जो आप जिस चीज को रिक्वेस्ट करते हैं ये इंप्लीमेंटेड ही नहीं है। सर्विस अनअवेलेबल, या जिस सर्वर को आप रिक्वेस्ट करना चाहते हैं वो अवेलेबल नहीं है। ठीक है, ये हम बात कर रहे थे रिक्वेस्ट टाइप की और स्टेटस कोड की। ठीक है, अब हमारे पास हेडर फॉर्मेट। ये हमने बात की रिक्वेस्ट लाइन और स्टेटस लाइन की, अब उसके बाद मैसेज में दूसरा जो है वो हेडर है। तो हेडर का जो फॉर्मेट है, हेडर नेम होता है, फिर फुल कोलन होता है, फिर स्पेस होता है, फिर हेडर की वैल्यू होती है। हेडर में क्या इंफॉर्मेशन होता है, हेडर में जो होते हैं, हेडर में तीन किस्म के हेडर है, बल्कि चार किस्म के हेडर है। एक है जनरल हेडर, एक है रिक्वेस्ट हेडर, एक है रिस्पॉन्स हेडर, और एक है एक और भी हेडर है। तो मतलब जो रिक्वेस्ट है उसमें जनरल हेडर होता है, रिक्वेस्ट हेडर होता है, और वो तीसरा वाला होता है। तीसरा वाला क्या है, एंटिटी हेडर।
अच्छा, रिक्वेस्ट में होते हैं जनरल हेडर, रिक्वेस्ट हेडर और एंटिटी हेडर, और रिस्पांस में क्या होता है? जनरल हेडर, रिस्पांस हेडर और एंटिटी हेडर। अब हेडर में क्या होता है? हेडर में भी इंफॉर्मेशन जाता है, तो जनरल हेडर में जाता है कैश कंट्रोल, स्पेसिफाई इंफॉर्मेशन अबाउट कैश कि कैश है या नहीं है, कैश में क्या है, कनेक्शन शो वेदर द कनेक्शन शुड बी क्लोज आर नॉट, ये बताया जाता है कि कनेक्शन को क्लोज करना चाहिए कि नहीं, डेट ये शो करता है कि किस डेट को ये कनेक्शन बना है या ये कम्युनिकेशन हो रही है, ये बता रहा है कि माय वर्जन क्या है, मल्टीपर्पज इंटरनेट मेल एक्सटेंशन जो है उसका कौन सा वर्जन यूज हो रहा है, अपग्रेड स्पेसिफाई द प्रेफर्ड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल कि मतलब प्रोटोकॉल जो है वो अपग्रेड हुआ है कि नहीं हुआ। जो दूसरा हेडर है ये सिर्फ रिक्वेस्ट में होता है कि मतलब शो द मीडियम फॉर्मेट द क्लाइंट कैन एक्सेप्ट, क्लाइंट किस फॉर्मेट में मैसेज को एक्सेप्ट कर रहा है, एक्सेप्ट कैरेक्टर सेट कौन से कैरेक्टर सेट को एक्सेप्ट कर रहा है, एक्सेप्ट इनकोडिंग कौन से इनकोडिंग टेक्निक इस ब्राउजर में एक्सेप्टेड है, कौन से लैंग्वेज को एक्सेप्ट करता है, ऑथराइजेशन शो व्हाट परमिशन द क्लाइंट हैज, क्लाइंट के पास कौन कौन से ऑथराइजेशन है, फ्रॉम ईमेल एड्रेस ऑफ द यूजर, होस्ट नेम ऑफ द यूजर और आईपी एड्रेस ऑफ द यूजर, और इस तरह ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो रिक्वेस्ट में जाते हैं, मतलब ये स्पेसिफिक टू द क्लाइंट है, ये क्लाइंट के बारे में स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है, ये जो है ये जनरल हेडर, ये आपको जनरल कुछ इंफॉर्मेशन बताता है क्लाइंट के बारे में, जनरल इंफॉर्मेशन, ये जो है ये ब्राउजर की स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है, ब्राउज टू ब्राउज चेंज हो सकते हैं, और ये जो है ये रिस्पांस है, अब सर्वर से जो मैसेज आता है यूजर को उसके हेडर में ये बात खामखा होनी चाहिए। एक्सेप्ट रेंज शो इफ सर्वर एक्सेप्ट द रेंज रिक्वेस्टेड बाय क्लाइंट, जो क्लाइंट जिस रेंज में एक्सेप्ट रिक्वेस्ट कर रहा है वो सर्वर जो है वो एक्सेप्ट करता है कि नहीं। एज शो द एज ऑफ डॉक्यूमेंट की ये मतलब ये एज, लेट सपोज वेबसाइट यूनिवर्सिटी ऑफ मलकन की वेबसाइट की एज कितनी है, लेट सपोज 3 ईयर है, 4 ईयर, 5 ईयर। अच्छा, पब्लिक शो द सपोर्ट लिस्ट ऑफ मेथड्स, जो मतलब जो मेथड है आप जिस मेथड को यूज करते हैं उसको सपोर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा, मतलब पब्लिकली ये अवेलेबल है कि नहीं है। रिट्राई आफ्टर स्पेसिफाई द डेट आफ्टर विच द सर्वर इज अवेलेबल, ये आपको ये बताता है कि अगर आप आज अवेलेबल नहीं है तो कितने देर बाद ये सर्वर आपको अवेलेबल हो सकता है, और ये सर्वर आपको नेम ऑफ द सर्वर एंड वर्जन नंबर बताता है। जो हमारा एंटिटी हेडर है, एंटिटी हेडर रिक्वेस्ट में भी, रिक्वेस्ट हेडर में भी होता है और रिस्पांस हेडर में भी होता है, इसमें होता है अलाउ लिस्ट वैलिड मेथड दैट कैन बी यूज्ड विद यूआरएल, जो मेथड आप यूआरएल में यूज कर सकते हैं, गेट पुट पोस्ट वगैरह वो आपको बताता है, कंटेंट इनकोडिंग बताता है कि कौन से किस्म से इनकोडिंग हुई है, मतलब जो सेंडर साइड पे डाटा को कोड किया जाता है वो कौन सी किस्म है, कंटेंट लैंग्वेज ये बताता है कि जो कंटेंट है, जो ये वेबसाइट है ये कौन से लैंग्वेज में बना है, कंटेंट लेंथ शो करता है कि ये डॉक्यूमेंट की लेंथ कितनी है, कंटेंट रेंज आपको बताता है कि डॉक्यूमेंट की रेंज क्या है, कंटेंट टाइप बताता है कि ये किस किस्म की मीडियम, किस किस्म की डॉक्यूमेंट है, वीडियो है, ऑडियो है, इमेज है वगैरह वगैरह। ई टैग आपको एंटिटी टैग बताता है एक्सपायर कब तक ये डॉक्यूमेंट वैलिड है, लास्ट मोडिफाइड कब इसमें चेंजेस हुई है, लोकेशन आपको बताया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है एक टॉपिक है इन्होंने डिस्कस नहीं किया, परसिस्टेंट और नॉन परसिस्टेंट कनेक्शंस। तो परसिस्टेंट और नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन क्या है? पहले जो हमारा HTTP वर्जन 1.1 से जो पहले वर्जन थे उसमें नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन होता था। नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन क्या था कि मतलब कनेक्शन एक एक डॉक्यूमेंट के लिए बनाया जाता था और जब एक डॉक्यूमेंट सेंड हो जाता था तो उस कनेक्शन को क्लोज किया जाता था, उसको नॉन परसिस्टेंट कनेक्शन कहता था। तो उसमें यह था कि लेट सपोज अगर एक वेबसाइट है, लेट सपोज एक कस्टमर एक क्लाइंट है वो एन नंबर ऑफ रिक्वेस्ट करता है तो उसके लिए एन नंबर ऑफ कनेक्शन बनाए जाते थे। लेट सपोज 1000 रिक्वेस्ट करता है तो 1000 कनेक्शन बनाए जाते थे तो सर्वर पे बहुत ज्यादा बोझ पड़ जाता। तो HTTP वर्जन 1.1 में क्या किया गया, ये हुआ है कि परसिस्टेंट कनेक्शन को इंट्रोड्यूस किया हुआ है। परसिस्टेंट कनेक्शन का मतलब यह है कि क्लाइंट जब एक बार क्या करता है सर्वर के साथ कनेक्शन बनाता है तो वो कनेक्शन तब तक होता है जब तक क्लाइंट इसको क्लोज ना करे।
तो मतलब अब बार बार कनेक्शन बनाने की जरूरत नहीं होती। इसके बाद एक और टॉपिक है इसमें बुक में मतलब स्लाइड में नहीं दिखाया गया, वो तो वो है ये स्लाइड जो जो है ये मैंने इस बुक के वेबसाइट से डाउनलोड किए गए हैं, मतलब इसके अपने ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने इसके स्लाइड्स डाउनलोड किए हैं। तो ये जो है इसको टीचर मटीरियल कहते हैं, टीचर इससे पढ़ाता है, फिर स्टूडेंट क्या करता है, स्टूडेंट जाके बुक से वो चैप्टर पढ़ लेता है। उसमें जो लास्ट में एक टॉपिक है उसको प्रॉक्सी सर्वर कहते हैं। प्रॉक्सी सर्वर क्या है, लेट सपोज ये जो प्रॉक्सी सर्वर जो होता है ये एक्चुअल में सर्वर नहीं होता, लेकिन ये क्या करता है अपने आप को सर्वर शो करता है। लेट सपोज ये एक क्लाइंट है और ये क्या करता है, ये लेट सपोज यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड में मैं बैठा हूं, तो ये यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड में एक प्रॉक्सी सर्वर है, प्रॉक्सी सर्वर। तो अब क्या होता है कि लेट सपोज यूनिवर्सिटी बनाकर में ये क्लाइंट क्या करता है, ये एक वेबसाइट को एक्सेस करना चाहता है, तो ये सबसे पहले क्या करता है, इस प्रॉक्सी सर्वर को कहता है कि मुझे प्लान वेबसाइट चाहिए। लेट सपोज मुझे amazon.com चाहिए, तो अगर amazon.com इधर पड़ा हो तो ये यूजर क्या करता है, इसके कैशे में पड़ा होगा या इसमें पड़ा होगा, तो ये डायरेक्ट इसको भेज देगा, उस वेबसाइट को डायरेक्ट क्या करेगा, इस क्लाइंट को भेज देगा। लेकिन इस प्रॉक्सी सर्वर में चूंकि ये एक्चुअल सर्वर तो है नहीं, लेकिन इसमें बहुत सारी वेबसाइट्स पड़े होंगे। लेट सपोज इसको चाहिए amazon.com और ये इधर अवेलेबल नहीं है, तो ये क्या करता है, ये प्रॉक्सी सर्वर खुद क्या करता है, amazon के सर्वर को रिक्वेस्ट करता है कि मुझे आपका वेबसाइट क्या क्या है, वेबसाइट का प्लान पेज मुझे चाहिए। तो अब ये मेन सर्वर है, मेन सर्वर क्या करता है, ये इस वेबसाइट के पेज को भेज देता है इसको। अब ये प्रॉक्सी सर्वर क्या करता है, इस वेबसाइट को अपने पास स्टोर करता है और इस यूजर को भी भेज देता है। अब अगर इधर कोई और क्लाइंट क्या करे, कोई और क्लाइंट है इसको चाहिए amazon.com, तो ये इसको रिक्वेस्ट करेगा, क्योंकि इसके साथ पास तो अभी स्टोर है, तो ये डायरेक्ट इसको क्या करेगा, दे देगा। तो प्रॉक्सी सर्वर का फायदा क्या है कि मतलब एक तो इस मेन सर्वर पे ज्यादा बोझ नहीं पड़ेगा, ज्यादा ट्रैफिक नहीं आएगा इसको, और दूसरा फायदा ये है कि मतलब अगर क्लाइंट को यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड में बैठा है, तो यूनिवर्सिटी ऑफ मलाकंड के सर्वर से अगर फाइल मिल जाए तो जल्दी मिल जाता है, बनिस्बत ये कि वो मेन सर्वर पे जाके उस फाइल को गेट करें। ठीक है, तो प्रॉक्सी सर्वर एक्चुअल में सर्वर नहीं होता, लेकिन वो काम करता है एज सर्वर, और जो वेबसाइट्स यहाँ के क्लाइंट जो वेबसाइट्स एक्सेस करते हैं तो उन वेबसाइट्स को ये अपने पास स्टोर करता है, ताकि जब भी अगर नियर फ्यूचर में ज़रूरत हो तो इसको रिक्वेस्ट को फुलफिल किया जाता है। ठीक है, तो इस तरह ये हो गया आप लोगों का एक और टॉपिक सिलेबस में से। आप लोग जाके इसको बुक में पढ़ें और बुक में जाके समझें, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप किसी भी वक्त मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच।